तो ये खड़ी है भाई 12446 उत्तर संपर्क क्रांति एक्सप्रेस, जो कि श्री माता वैष्णो देवी कटरा से न्यू दिल्ली के बीच चलती है। और ये ट्रेन भाई इस रूट की आम जनता की राजधानी है भाई। और इसमें टोटली भाई एसी कोचेज है, बस 2 कोच इसमें स्लीपर क्लास के हैं और 4 कोच इसमें जनरल क्लास के हैं। बाकी सारे कोचेज इसमें एसी के हैं भाई। सिर्फ 2 स्लीपर के साथ चलती है ये उत्तर संपर्क क्रांति एक्सप्रेस भाई। तबाही गाड़ी है इस रूट की, कटरा की राजधानी।